भाई साहब, कुछ लोग सोते सोते खर्राटे क्यों लेते हैं बताओ? नहीं पता? चलो मैं बताता हूँ ना। तो जैसे तुम नॉर्मल सांस लेते हो तो हवा तुम्हारे मुंह से और नाक से शरीर में जाती है। अब देखो, जैसे ही हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर का हर एक मसल अच्छे से काम कर रहा होता है, मतलब कोई गड़बड़ी नहीं होती। लेकिन जैसे ही हम सोते हैं हमारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। ये बोलते हैं चल काम कौन करे, अब तो सोते हैं आराम से। मतलब जैसे ही तुम सोते हो तुम्हारे गले की मसल्स भी थोड़ी सी रिलैक्स हो जाती है। मतलब जहाँ से हवा जाती है उसकी पाइप थोड़ी सी कमजोर हो जाती है, पतली हो जाती है। अब होगा ये कि जब हवा अंदर आएगी तो कम जगह की होने की वजह से उसकी सरसराहट की आवाज आएगी, जिसकी वजह से तुम्हारे घर वाले खर्राटे लेते हैं।